गत विलंबित राति रे आसाम रे मेरी गाँव रे शक्तिशाली भूमिकंप झटका अनुभूत होइछे। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी अनुसार आसाम रो मेरी गाँव रे रिक्टर स्केल 5.0 तीव्रता सहित पृथ्वी थरितला। जातीय भूमिकंप विज्ञापन केन्द्र अनुसार गुरुवार सकाळे गुरुवार विलंबित राति 2:25 रे भूमिकंप होइतिला। गभीरता थिला 16 किलोमीटर। मेरी गाँव सहित गुवाहाटी, सिलिंग एवं आसाम अन्य स्थान में भूकंपर झटका अनुभूत होता। अंचल भूमिकंपर झटका अनुभव करने पर लोक मैंने भयभीत हो घर को बाहरी आसते, किंतु एपर्यंत कौन क्षति होबार संपर्क में सूचना मिल पारि नहीं। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज दुनिया।